नमस्कार दोस्तों, मैं एजुकेशन और टेक्निकल न्यूज़ से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, एक तो मैं एलडीसी 2018 के बारे में बता दूं कि इसकी टाइपिंग स्पीड किस प्रकार से बढ़ानी है उसके बारे में बताएंगे। और इसकी जो टाइपिंग होनी है वो जून जुलाई में होना लगभग तय माना जा रहा है। इसकी पूरी ऑफिशियल डिटेल बताऊँगा, किस प्रकार से खबर आई है और कितनी सच्चाई है खबर की। और खबर में ये भी बताया गया है कि आप स्पीड किस प्रकार से बढ़ा सकते हो, किस प्रकार से आपके अच्छे नंबर आ सकते हैं, सारी डिटेल बताऊँगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूँ कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि एजुकेशन के रिगार्डिंग हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलेगी और एलडीसी 2018 की अपडेट तो सबसे पहले मिलेगी। और बेल आइकन को दबा दें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों, ये खबर है जिसके अंदर लिखा हुआ है कनिष्ठ सहायक और ग्रेड सेकंड भर्ती 2018 के 12,466 पदों के लिए टंकण परीक्षा जून जुलाई में संभव। और इसमें अंदर बताया गया है कि स्पीड आप किस प्रकार से बढ़ाएं और आपके अच्छे नंबर कैसे आ सकते हैं वो भी बताया गया है। ऑफिशियल डिटेल के बारे में संपूर्ण जानकारी के लिए हम आपको इसको जूम करके मैं दिखा देता हूँ। इसके अंदर है कि केंद्र व राज्य सरकार द्वारा आयोजित होने वाली लिपिक परीक्षा के लिए टंकण परीक्षा अनिवार्य है। ऐसी 9 परीक्षाओं के माध्यम से 20,000 पदों के लिए टंकण परीक्षा होगी। इसके अंदर नीचे लिखा हुआ कि जो कनिष्ठ सहायक और ग्रेड सेकंड भर्ती 2018 करीब 12,466 पदों पर लिखित परीक्षा हो चुकी है। अब इनकी टंकण परीक्षा जून जुलाई में होना संभव है। तो इसमें यह दिया गया है कि हिंदी गति परीक्षा 10 मिनट में होगा, अंक 25 होंगे। और अंग्रेजी के लिए 10 मिनट होंगे। हिंदी दक्षता परीक्षण 10 मिनट, अंग्रेजी दक्षता परीक्षण 10 मिनट, मतलब 100 नंबर का टोटल होगा। और अधिकतम और न्यूनतम का ध्यान रखें कि तो टाइपिंग के वक्त एक तो कम स्पेस को कम से कम प्रयोग करना है और शुद्धता का ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान रखना है। और शुद्धता ज़्यादा करने के लिए टाइपिंग करते समय कंप्यूटर की विंडो टाइपिंग कागज़ या अखबार लगाकर टाइपिंग करना प्रभावी कदम है। परीक्षा देते समय होने वाली घबराहट से बचने के लिए टाइपिंग टेस्ट सीरीज अनिवार्य रूप से देनी चाहिए। मतलब पहले आप जो सॉफ्टवेयर होते हैं उनसे प्रैक्टिस करते रहें और उसमें टाइमिंग फिक्स कर ले, ईमानदारी से काम करें ताकि आपको आसानी रहे। और स्पीड कैसे बढ़ाएं, अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि हिंदी और अंग्रेजी की टाइपिंग में गति बढ़ाने के लिए रोजाना 1-1 घंटे बेसिक तीनों ट्यू को प्रैक्टिस करनी चाहिए। विशेषज्ञों की सलाह देखिए, विशेषज्ञों के साथ सलाह है, ये जो सीनियर होते हैं उनकी सलाह के अनुसार देखिए अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि आयोग द्वारा निर्धारित समय को से 1 घंटे पहले परीक्षा सेंटर पर पहुँच जाएँ जिसमें आवश्यक घबराहट नहीं हो। अभ्यर्थियों को कम से कम 5 मॉक टेस्ट हल कर लेना चाहिए। जो पहले मॉक टेस्ट होते हैं तो जैसे सॉफ्टवेयर से होते हैं तो सॉफ्टवेयर से कर लेना चाहिए और ऑनलाइन दक्षता वाली परीक्षा का अनुभव पहले ले लेना चाहिए। इसके अलावा थर्ड है कि दक्षता परीक्षा के दिन ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें अंगुलियों पर जोर पड़ता है तो पहले आप थकान आ जाती है। और चौथा यह है कि गति परीक्षा के समय धैर्य रखें। यह नहीं है कि आप हड़बड़ाहट के अंदर ज़्यादा स्पेस दे दीजिए, ज़्यादा अगर शुद्धता नहीं रखोगे तो टाइपिंग में आप नीचे डाउन आ जाओगे तो ये आपके लिए नुकसानदायक होगा। टाइपिंग के अंदर ध्यान रखिए, घबराहट बिल्कुल नहीं, आसानी से आप जो नॉर्मल डेज में आप करते हो उसी प्रकार से नॉर्मल रहे, एकाग्रता से टाइपिंग करें। और टाइपिंग परीक्षा के समय अपने कीबोर्ड, माउस इत्यादि की अवस्था रूप से जांच कर लेनी चाहिए। पहले जांच कर लें कि इसमें कोई गड़बड़ तो नहीं है। कहीं टाइपिंग का एक बटन भी अगर काम नहीं कर रहा है तो आपकी पूरी की पूरी टाइपिंग खराब हो सकती है। माउस चेक कर ले, माउस सही है कि नहीं। दक्षता परीक्षण में टेबल फॉर्मेटिंग करते समय, डाटा लिखते समय फॉर्मूले सर्वप्रथम अप्लाई करें, उसके बाद अन्य डाटा प्रविष्ट करें ताकि गलती नहीं हो। जैसे फॉर्मेट होते हैं जोड़, बाकी, गुणा, भाग का ऑटोमेटिक जो सीट बनती है उसके बारे में ये बताया गया है। टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए न्यूज़पेपर, हिंदी व अंग्रेजी तथा प्रिंटेड बुक्स की सामग्री और बार बार टाइपिंग करनी चाहिए। यही मैंने एक पहले वीडियो बनाया था उसमें भी बताई थी कि जैसे सुबह अखबार आता है तो सुबह अखबार आप खबर पढ़ने के बाद में उस अखबार को सामने रखें और उसकी टाइपिंग करें, ताकि उसमें क्या नए नए शब्द आते हैं। जो लिमिटेड शब्द नहीं है। अब जैसे सॉफ्टवेयर में करते हैं तो उसमें लिमिटेड शब्द होते हैं, तो आपको नए जैसे सॉफ्टवेयर परीक्षा के टाइम भी आपको नए नए शब्द मिले तो उसमें आसानी रहेगी। और विभिन्न टंकण परीक्षा में वैसे तो उसमें अलग अलग नियम होते हैं, लेकिन राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा होने वाली परीक्षाओं में अधिकतम न्यूनतम पूर्णांक की अनिवार्यता होती है। हाल ही में आयोजित सूचना सहायक भर्ती परीक्षा में न्यूनतम स्पीड WPM मांगी गई थी और इसके अंत मेरिट में शामिल नहीं किए गए थे। केवल लिखित परीक्षा के अंकों के आधार पर मेरिट तैयार की गई थी। इसी प्रकार अन्य परीक्षाओं में टाइपिंग भर्ती का अहम रोल था। तो ये भी बातें आपको सबसे पहले ध्यान रखनी होगी ताकि आपको टाइपिंग में आसानी रहे। तो आज की ये थी हमारी खबर। आगे भी हमारी अपडेट लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, वंदे मातरम।